ये आदमी एक गेम शो में धोखा देने वाला है और ये उसे अमीर बना देगा। इसका नाम चार्ल्स है और वो बरतानी फौज में मेजर है, लेकिन वो मुकम्मल तौर पे दिवालिया हो चुका है। एक दिन वो अपनी बीवी डियाना के साथ बैठा अपने माली मामला देख रहा था और उनकी वजह से वो परेशान हो जाता है और वो दोनों कहते हैं कि जितना हम पे कर्ज है ये हम कैसे चुकाएंगे। कुछ अर्सा पहले डियाना और उसके भाई ने एक गेम शो में हिस्सा लिया था जिसका नाम था हु वांट्स टू बी अ मिलियनेयर, और इस शो में कुछ रकम वो जीत चुके थे। और इस पर डियाना और चार्ल्स सोचते हैं अगर चार्ल्स इस शो में हिस्सा ले